क्या आपके व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आता है उसकी नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है और आप चाहते हो कि व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आए उसकी नोटिफिकेशन साउंड बजने लगे? तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे जो भी व्हाट्सएप पर मैसेज आएगा उसकी नोटिफिकेशन साउंड बजने लगेगी। तो आइए जान लेते हैं कैसे करते हैं। तो व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आता है उसकी नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है, तो इसे इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप में जाना है। व्हाट्सएप में जाने के बाद वहाँ पे ऊपर की तरफ राइट साइड में 3 डॉट है, उस पर क्लिक करना है और जाना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा नोटिफिकेशन में। नोटिफिकेशन में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कन्वर्जन टोन्स करके है। ये डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट ये इनेबल रहता है, लेकिन यहाँ पे डिसेबल है। इसकी वजह से हमें व्हाट्सअप नोटिफिकेशन टोन या साउंड नहीं बज रहे जो भी व्हाट्सअप पर मैसेज आता है। तो ये डिसेबल होने की वजह से हमारे नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है। तो आपको इसे इनेबल करना है और इनेबल करने के बाद जो भी व्हाट्सएप पर मैसेज आएगा उसकी नोटिफिकेशन साउंड हमें बजने लगेगी, सुनने में आएगी। तो ये इसे इनेबल करना है और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर आप चाहते हो कि व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आता है उसकी नोटिफिकेशन साउंड ना बचे तो इसको सिर्फ डिसेबल करना है और आपको व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन साउंड नहीं आएगी। और इसी के साथ अगर आप चाहते हो कि व्हाट्सएप नोटिफिकेशन रिंगटोन को चेंज करना, मैसेज रिंगटोन को, तो इसे यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आप सिलेक्ट करके कोई भी रिंगटोन आप कस्टम रिंगटोन भी सिलेक्ट कर सकते हो, रख सकते हो। इससे रिलेटेड मैंने नेक्स्ट वीडियो बनाया है, अगर आप देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो कुछ इस तरह से आप बड़ी आसानी से व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन नहीं बज रही है तो इसे इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो।